प्राण दिल्ली की फेमस रिच एंड डिलीशियस चिकन तंदूरी की रेसिपी शेयर करूँ जिसे बनाना काफी आसान है। इसके लिए सबसे पहले चिकन में होने वाला जिंजर गार्लिक पेस्ट, नमक, गरम मसाला, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, चाट मसाला, नींबू का रस मिक्स करके 30 मिनट मैरिनेट करना। फिर गरम तेल में इसे रोस्ट कर लेना है। 8 से 10 मिनट तक रोस्ट कर इसे निकाल ले। फिर तेल में डाला प्याज और इसे गोल्डन मिनट तक कुक कर लेना। फिर डालेंगे क्रश जिंजर गार्लिक को अच्छे से 2 मिनट तक कुक करने के बाद इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर।